I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart. दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। ये देखिए मेरे लड़के का छोटा सा बच्चा है, ये मेरा हाथ में बैठा हुआ है। तो माशाल्लाह बड़े होने लगा है और देखते देखते बड़ा होने लगा है और ये खुद से खाने भी लगा है। इसका देखते देखते बड़ा हो गया, काटने भी लगा है। ऐसा